Okay, let's solve question number C here. In question number C, let's count how many blocks we can see. Okay, so here we can see that this is one whole block. This is one whole block, so two full blocks, so two for these, and these are two halves, so two halves mean one whole, and here is also two halves. Two halves means one whole. So let's write it together and try to understand it, that total, how many total blocks are there. So total, one whole plus one whole plus two halves means one, and two halves means one. So total there are four square units. Okay, let's solve the D part. In D part, there are how many blocks are there? Please count it. You have 30 seconds. There are total 8 blocks, as we can see, 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8. So there are total 8 blocks, where the 8 block diye hue hain, 8 blocks hain. So we will write 8 units, 8 square unit. So here we will write 8 square units. चलिए E part solve करते हैं. E part is like a staircase. 1 2 3 4. Okay, I know I am not counting. Please count it together and tell it to me how many total parts are there. चलिए, सो लेट्स काउंट इट टुगेदर. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. सो देर आर 10 स्क्वायर यूनिट्स. एफ एफ वाला, चलिए एफ फिगर देखिए और काउंट करिए, हाउ मेनी ब्लॉक्स आर देर.
count the blocks in F figure. First count the whole blocks and then count the half ones. Let's see how many whole blocks are there. 1 and 2, 2 whole blocks. So for just to remember it, let's write it here. 2 halves, 2 halves means 1 whole. And then again 2 halves means 1 whole. So total 4 square units. Okay, let's solve the D part. Let's solve the G part. How many blocks are there? Please count it. I hope you have done it. Let's check it together. So yahan par G part mein, as we can see, 1 hole, 2 hole, 3 hole, 4 holes. 4 hole here and here, 2 halves means 1, and here 2 halves means 1. So total first 4 hole and then 2 halves wale set. So basically here 4 hole, 2 के 1, 2 का 1 से, 2 half का 1 से, 2 half का 1 से, तो total 6 square units. Okay, चलिए आगे करते हैं. Next is your H part. Please solve question number H in your notebook. In H there are no halves, as we can see सारे के सारे whole blocks हैं. So 3 blocks vertical horizontally and 2 blocks vertically. So total there are 5 blocks. So let me write down the answer here. Answer for H is 5 square units. चलिए सॉल्व द आई पार्ट.
इन आई पार्ट ऑल्सो देर आर नो हाफ, सारे के सारे, सारे के सारे फुल ब्लॉक्स हैं, कोई भी हाफ वाला है ही नहीं. राइट, सो हाउ मेनी फुल ब्लॉक्स आर देयर? चलिए काउंट करते हैं साथ में. देर आर थ्री एट द टॉप, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट एंड नाइन. सो इन आई पार्ट देर आर नाइन स्क्वेयर यूनिट्स. ठीक है, आई पार्ट इज डन. अब हमारे सिर्फ तीन ही पार्ट्स बचे, तो आई एम मेकिंग द कॉलम हियर, जे के एंड एल. चलिए सॉल्व द जे पार्ट. डन. चलिए जे पार्ट में देखते हैं हाउ मेनी फुल ब्लॉक्स आर देयर. सो इन जे पार्ट एज वी कैन सी देर आर टू फुल ब्लॉक्स, टू हाफ्स हियर, टू हाफ्स हियर, सो टोटल फोर ब्लॉक्स. सो हियर वी विल राइट फोर स्क्वायर यूनिट्स. ओके, लेट्स सॉल्व द के पार्ट. Then let's check the answer together. So in K part, as we can see that 1, 2, 3, 4, 4 full blocks and 2 halves. So total 5, okay? So we will write 5 square units.
चलिए एल लास्ट क्वेश्चन है हमारा इस ओह सो सॉरी, एल के बाद एम एन भी है. ओके चलिए सॉल्व करिए. सॉल्व द एल पार्ट फर्स्ट देन वी विल गो अहेड विद एम एन एन. चलिए लेट्स काउंट द नंबर ऑफ ब्लॉक्स इन एल पार्ट. वन टू, एज वी कैन सी देर आर टू होल ब्लॉक्स फर्स्ट राइट. सो टू होल, अब हम हाफ हाफ काउंट करेंगे. एक दो, सो वन टू थ्री फोर, फोर राइट, फोर प्लस टू सिक्स. सो आंसर फॉर दिस वुड बी सिक्स स्क्वायर यूनिट्स. चलिए एम सॉल्व करते हैं. एम एंड एन ओनली टू क्वेश्चंस आर लेफ्ट. लेट्स सॉल्व द एम पार्ट. चलिए काउंट करते हैं. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, सेवन होल हो गए. अब हम हाफ हाफ काउंट करते हैं. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स राइट, सिक्स एंड थ्री सेवन प्लस सिक्स इज थर्टीन स्क्वायर यूनिट्स. चलिए लास्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इस एक्सरसाइज का. लेट्स सॉल्व द एन पार्ट. ओके इन एन पार्ट लेट्स सी. वन वन
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15. So 15 parts, so we will write 15 square units. तो ये हो गए हमारे सारे आंसर एक्सरसाइज 10.2 के, एंड दिस इज हाउ वी हैव कंप्लीटेड आर एक्सरसाइज 10.2. ओके, चलिए ये हमारा डन हुआ. अब हम आगे पढ़ेंगे एरिया ऑफ रेक्टेंगल के साइड. एरिया ऑफ रेक्टेंगल मीन्स व्हाट? हमने बात की थी कि एक होता है पेरीमीटर, एक होता है एरिया. पेरीमीटर इज समथिंग वी कैन से बाउंड्री, एंड जो एरिया होता है, एरिया इज द पोर्शन अराउंड दैट बाउंड्री, राइट? तो वो कहलाता है हमारा एरिया. अब यहाँ पर हमने बात की एरिया की, तो हमने अभी स्क्वायर यूनिट्स पे एरिया कैलकुलेट किया जहाँ हमारा स्क्वायर वाइज एरिया गिवन था. अब यहाँ पर अगर हम देखें कि एक रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ गिवन है 5 सेंटीमीटर्स एंड विड्थ गिवन है 3 सेंटीमीटर्स, सो हाउ वी कैन कैलकुलेट द एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगल? सो देर इज़ अ फॉर्मूला टू कैलकुलेट एरिया ऑफ द रेक्टेंगल विच इज़ टू लेंथ इंटू विड्थ. सो लेंथ एंड विड्थ को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एरिया मिल जाता है किसी भी रेक्टेंगल का, किसी भी रेक्टेंगल का, कितना से कितना ही बड़े से बड़ा रेक्टेंगल हो या कितना ही छोटे से छोटा रेक्टेंगल हो, हम उसका एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं. सेम फॉर स्क्वायर. जैसे यहाँ पर हमें पता है कि एक लेंथ है, एक विड्थ है. यहाँ पर वी नो दैट जो स्क्वायर होता है उसकी सारी साइड सेम होती हैं, साइड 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 साइड. तो टू इंटू साइड आप करोगे तो यू विल गेट द एरिया ऑफ अ स्क्वायर. चलिए हम इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है?